के साथ ये होता है। इनका पूंछ भी बिल्कुल छोटा है, ये टूट चुका है। पूंछ हैं या इसके पंख हैं बहुत ही बड़े बड़े जो हैं, सुबह जो उठे ये गिरे हुए होते हैं। आने वाले पर होते हैं ये मुकम्मल गिराते हैं, ये बिल्कुल इसका पूंछ बिल्कुल छोटा हो जाता है। इसके पंख जो हैं बिल्कुल दोबारा आना शुरू हो जाते हैं। नहीं है, आपको नजर भी आ रहा होगा ये दोबारा यानी कि आने लग गए हैं। तो इसका कोई मसला नहीं है, ये एक 15 में महीने में आप देखेंगे से पहले से भी बड़ा इसका पूछ आ जाएगा। के बारे में कोई चीज मुझसे पूछनी होती है या मुझसे राब्ता करना होता है तो बिल्कुल मेरे से पूछ सकते हैं, मेरे से राब्ता कर सकते हैं। किसी भाई के तोते के साथ कोई भी मसला है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे व्यूअर, कैसे हो? ठीक हो? जहाँ रहो खुश रहो, आबाद रहो। तो व्यूअर आज हम बात करेंगे तोते के पंख के ऊपर के काफी दोस्तों के मैसेज आ रहे हैं कि हमारे तोते के पंख जो हैं गिर चुके हैं, उनका पूंछ जो है बिल्कुल टूट चुका है, क्या ये दोबारा आएगा या नहीं आएगा? तो चलें आज इस पे मुकम्मल बात करेंगे। तो आज की वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले मेरी छोटी सी रिक्वेस्ट है, जो दोस्त मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें और घंटी के बटन को हमेशा की तरह प्रेस कर दें, क्योंकि जो भी मैं नई वीडियो डालूं आप तक नोटिफिकेशन हमेशा की तरह जो है पहुंचती रहे। तो विवर आज जो हम बात करेंगे ना कि तोते के पंख जो हैं गिर रहे हैं, तोते का पूंछ टूट चुका है, क्या ये दोबारा आएगा या नहीं आएगा? बार बार सवाल पूछ रहे होते हैं तो बिल्कुल वो परेशान होते हैं हमारे दोस्त, इसलिए जो हैं वो बार बार सवाल पूछते हैं। विवर ये जो मेरे मिट्ठू हैं इनके भी पूंछ टूट चुके थे बिल्कुल। इसका पूंछ अब देखें तो काफी बड़ा है, ये देखें तो ये बिल्कुल बहुत ही ज्यादा बड़ा है। इनका पूंछ आप चेक करें तो बिल्कुल टूटा हुआ है। तो इनका पूंछ भी मैं आपको दिखा देता हूँ। ये हर तोते के साथ ये होता है, इनका पूंछ भी बिल्कुल छोटा है, ये टूट चुका है। तो इसकी टूटने की वजह भी मैं आपको बताता हूँ कि ये जो है किस लिए जो है, इसके जो पूंछ हैं या इसके पंख हैं बहुत ही बड़े बड़े जो हैं, सुबह जो उठे ये गिरे हुए होते हैं। तो हमारे दोस्त इस चीज से परेशान होते हैं, क्या इसको कोई बीमारी लगा हुआ है, इसकी जिल्द का बीमारी है, ये मच्छर की वजह से ये खुद ब खुद जो है अपने जो पंख हैं ये नोच रहा है। तो इसमें मसैल काफी होते हैं, मच्छर की वजह से भी अक्सर ऐसा होता है, क्योंकि इनको जब मच्छर काटता है, जुएं काटती हैं, उसकी वजह से ये अपने परों को खींचते रहते हैं। उसकी वजह से सुबह आप उठेंगे तो आपका पिंजरा जो होगा ये या दिन को सुबह या ये रात को या सुबह को आप देखेंगे जब, तो इसका जो पिंजरा है बिल्कुल जो है ये परों से भराया होता है। तो हमारे दोस्त बहुत ही ज्यादा परेशान रहते हैं, क्या ये तोते को बीमारी है? हमारे को नहीं, ये मैं आपको बता दूं कि ये मच्छर की वजह से भी रहता है, ये जुएं की वजह से भी रहता है। तोता बिल्कुल गुस्से में है, हाथ का आदि नहीं है, तो वो भी अपने पंख जो हैं वो नोचता रहता है। तो बिल्कुल आपने इस चीज से परेशान नहीं होना है। जो तोता इस टाइम जो है अपने पंख या पूंछ उसका टूट चुका है, तो वो जो है वो उस टाइम क्रीज पर हैं। तो क्रीज पर ऐसा होता है कि ये जो पुराने वाले पर होते हैं ये मुकम्मल गिराते हैं, ये बिल्कुल इसका पूंछ बिल्कुल छोटा हो जाता है, इसके पंख जो हैं बिल्कुल दोबारा आना शुरू हो जाते हैं। जो पुराने पर होते हैं उसको ये बिल्कुल खुजलाता रहता है, वो गिरते रहते हैं। तो उससे आपने परेशान नहीं होना है, क्योंकि मैं आपको बिल्कुल बारीकी से दिखाता हूँ कि ये मेरे मिट्ठू बिल्कुल इन दोनों के जो पूंछ था ये बिल्कुल गिर चुका था। तो अब माशाल्लाह इसके जो नए हैं ये मैं आपको दिखा दूं, ये बिल्कुल नहीं है, आपको नजर भी आ रहा होगा ये दोबारा यानी कि आने लग गए हैं। तो इसका कोई मसला नहीं है, ये एक 15 में महीने में आप देखेंगे से पहले से भी बड़ा इसका पूछ आ जाएगा। असल में जब इसके जो पंख हैं ये गिर जाते हैं ना, तो ये बहुत ही बुरा लगता है। इसके सर के पंख, इसके सेटों के जो पंख होते हैं जब ये गिर जाते हैं, हमारा तोता बहुत ही ज्यादा बुरा लगता है। या इसका पूछ जो है, इस इसका जो पूछ है ये जब गिर जाता है तो हमारा तोता काफी बुरा लगता है। लेकिन इस टाइम जो है तोते कुरीज पर हैं। ये एक तो बोलना इसने बंद किया हुआ है, क्योंकि कुरीज जब करते हैं, जब ये कुरीज पर होते हैं, नए पंख ये निकाल रहे होते हैं, तो ये बोलना बिल्कुल बंद कर देते हैं। तो इससे आपने बिल्कुल परेशान नहीं होना है। जिस तोते के इस टाइम पंख गिर चुके हैं तो इंशाल्लाह आप देखें कि उसके नए पंख जो हैं आना शुरू हो जाएंगे। तो ये देखें इनका भी ये
ये यहाँ पे मैं आपको दिखा दूं, ये पर हैं, ये दोबारा पूंछ का भी आना, नया पंख जो है शुरू हो गया है। ये जो अभी बड़े वाला है, ये कुछ दिनों के बाद गिर जाएगा। दोबारा जो इसके पंख ये पूंछ के पंख आ रहे हैं ना, ये दोबारा ये बड़े हो जाएंगे। तो इनका भी ऐसा है, ये देखें, तो इसके पहले वाले गिर चुके हैं जो बड़े थे, अब जो छोटे हैं ये अब आना शुरू हो गए हैं। ये छोटे जो हैं अब इसके जो हैं इसके, अच्छा ये जो इसका पूछ था ना, इसके बड़े वाले गिर गए थे, अब जो है दोबारा ये शुरू हो गए हैं, अब ये पंख इसके दोबारा आ रहे हैं। तो अब जो है ये 10-15 दिन के बाद जो है बहुत ही बड़े बड़े जो हैं ये निकल के आ जाएंगे। कोई इसका मसला नहीं है, कोई इसका आपने इश्यू नहीं बनाना है। तो ये दोबारा जो है पहले से भी बड़े हो जाएंगे। इसके सर के बाल गिरे हुए हैं, तो ये भी दोबारा आ जाएंगे। ये यहाँ पे जो है इसके पंख गिरे हुए हैं, तो ये भी दोबारा शुरू हो जाएंगे। तो इससे आपने बिल्कुल टेंशन नहीं लेनी है, घबराना नहीं है। इसके बारे में कोई चीज़ मुझसे पूछनी होती है या मुझसे रब्ता करना होता है तो बिल्कुल मेरे से पूछ सकते हैं, मेरे से रब्ता कर सकते हैं। किसी भाई के तोते के साथ कोई भी मसला है तो इंशाल्लाह मैं उसका ज़रूर बताऊंगा, उसका इलाज जो करना होगा लाजिम मैं उसका जवाब दूंगा। बकाया व्यूअर, मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें और घंटी के बटन को हमेशा की तरह प्रेस कर दें, क्योंकि जो भी मैं नई वीडियो डालूं आप तक नोटिफिकेशन हमेशा की तरह जो है पहुंचती रहे।